फ्रेंड अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि सब खैर से होंगे और अपने बर्ड्स की भी अच्छे से केयर कर रहे होंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, मेरे चैनल हाफिज़ बर्ड लवर एंड किचन एक्सेसरीज को सब्सक्राइब कर लें और दिए गए बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि मेरी आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए आपको सबसे पहले। तो आज मैं किसी भी बर्ड के बारे में बात नहीं करने जा रहा, तो मेरा सिर्फ वीडियो का बनाने का मकसद ये कि मैं आप लोगों को जैसे मिलाद उन नबी जैसे कि जैसे मिलाद उन नबी है 12 रबी अव्वल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का दिन है, तो मैं उस सिलसिला में एक वीडियो बना रहा हूँ। तो मेरा वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ आप दोस्तों को मुबारक पेश कर रहे हैं और एक मैसेज देना सब तमाम देखने वाले मेरे मुसलमानों को और तमाम दुनिया के मुसलमानों को जो वीडियो देख रहे हैं। और मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि ये आगे से आगे वीडियो शेयर करें ताकि सारे लोगों को मैसेज मिले और मेरी मुबारकबाद मिले। तो मैं तमाम दुनिया के मुसलमानों को अपनी दिल की था गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। साल में 3 ईदें होती हैं, पहली ईद जश्न ईद उल फितर, दूसरी ईद उल अज़हा और तीसरी हमारे लिए सबसे बड़ा दिन हमारा त्यौहार जश्न ईद मिलाद उन नबी। तो मैं दुआ करता हूँ कि तमाम मेरे दोस्त देखने वाले दोस्त अल्लाह का उनको खुश रखे और उन्हें ढेर सारी खुशियाँ अता फरमाएँ। और इस दिन को ज़्यादा से ज़्यादा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक भेजें। तो दूसरा मेरा मैसेज देने का मकसद ये है कि जैसा देखा गया है हमें दुरूद पाक भेजना चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा। मैंने कसरत से देखा है, 3-4 साल से मैं ये देखता आ रहा हूँ कि रात टाइम लोग बाहर निकलते हैं लड़के, तो बहुत सी गलत हरकत करते हैं, दूसरों की माँ बहन बेटियों को छेड़ते हैं। तो मैं सब दोस्तों से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि वो किसी की माँ बहन बेटी को अपनी माँ बहन बेटी समझे और किसी के साथ गलत ना करें, क्योंकि ये दुनिया में मुकाफ़ात अमल है। ये दिन बहुत ही हमारे लिए बहुत ही बड़ा दिन है, बहुत ही ख़ास दिन है हमारे लिए, क्योंकि ये हमारा 12 रबी अव्वल का दिन जश्न ईद मिलाद उन नबी का दिन है। तो मैं सब दोस्तों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि किसी की भी माँ बहन बेटी हो किसी भी दिन कभी भी मत छेड़ा करें, जो जैसा करेगा वैसा पड़ेगा, क्योंकि दुनिया में मुकाफ़ात मतलब सब लोग इस बारे में तो जानते ही होंगे। तो मेरा एक दोस्तों से रिक्वेस्ट है, अगर मेरी किसी बात का बुरा लगा हो तो मैं उसके लिए एडवांस सॉरी, लेकिन मैं सिर्फ एक रिक्वेस्ट ही कर सकता हूँ कि किसी भी माँ बहन बेटी को ना छेड़ा करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अच्छा तो फ्रेंड्स, हमारे एक बहुत ही प्यारे भाई हैं इंडिया से, अजीम भाई, जिन्होंने मुझे 12 रबी अव्वल से रिलेटेड एक वीडियो बनाकर सेंड किया। तो इस वीडियो में मैं उसका क्लिप तकरीबन 1 मिनट की वीडियो, वहाँ पर भी जश्न ईद मिलाद उन नबी मनाई जाती है। मेरे मुसलमान भाई हैं, तो उन्होंने वो मुझे छोटा सा क्लिप बनाकर सेंड किया, तो देख लीजिए वहाँ पर भी कैसे 12 रबी अव्वल मनाई जाती है। तो चलिए देखते हैं। अच्छा तो फ्रेंड, आपने वो वीडियो क्लिप देख ही लिया होगा, तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको वो वीडियो क्लिप कैसा लगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब तो करना मत भूलिए। और सबसे मेन चीज़ बेल आइकन, क्योंकि बेल आइकन अगर आप दबाएंगे तो मुझे मेरी आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलेगा सबसे पहले। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही मैंने मैसेज देना था और मुबारकबाद देनी थी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।